ये क्या दोस्तों, मेरे पैर में तो कीड़े लग गए हैं। हे भगवान, ये कीड़े मेरे पैर को जिंदा खा जाएंगे। दोस्तों, क्या मैं ठीक हो सकती हूँ? कमेंट में बताओ। डॉक्टर साहब, मेरे पैर को जल्दी से ठीक कर दो ना प्लीज। ठीक है छुटकी, अगर ये लोग एक लाइक कर देंगे तो मैं जल्दी से ठीक कर दूंगा। तो दोस्तों, डॉक्टर के लिए एक लाइक कर दो ना प्लीज, जिससे मैं जल्दी ठीक हो जाऊँ। हे भगवान, ये कीड़े तो बहुत सारे हैं, इसको तो चाकू से काटना पड़ेगा। छुटकी तुम टेंशन मत लो, तुम्हारे सारे कीड़े निकाल दूंगा, बस तुम डरना मत। ये लो छुटकी, मैंने काट दिया है, बस इस कीड़े को सिमटा से निकालना पड़ेगा। ये लो छुटकी, इसको भी मैंने निकाल दिया। थैंक यू डॉक्टर साहब। छुटकी थैंक यू से काम नहीं चलेगा, इसके लिए ये लोग एक लाइक करेंगे। तो दोस्तों, डॉक्टर के लिए एक लाइक सब्सक्राइब कर दो प्लीज।